भाई हनुमान चालीसा पढ़ लो, हम दरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। रात में क्या भूत क्या दिन में आएगा? लंड खत्म तो बोलो, रास्ता कहीं नहीं, वहां का भूत है। ए भाई, यार माचो के जा भाई आज भाई लेके जा रहे हैं जन्नत में। ए देखो भाई सामने है। माचो, चुपचाप चलो, ऊपर से कुछ लटके गांठ पड़ जाएगी तुम लोग। ये वाले अभी तो इसको ये वाला ना पेड़ सही नहीं है भाई वाकई में इसके नीचे से नहीं निकलना कभी रात में। पता है, इसलिए तो निकाला तुम लोगों को। साले पेड़ निकला है, साले गांड मारने ऑलरेडी बुखार लगा हुआ, लौड़ा फोन चला ऊपर से लगी। अभी देख गांड मारने का ये फोन कर रहा मार के।